Hello students, so today we are going to start chapter number 17, that is a poem, Things I Love. So in this poem we will read about a girl who loves the things of nature. So let us start reading with the pink box. We all have our favorites, the things we like to see, eat or do. Let us read about the speaker's favorite things. So that means the poet is saying हर किसी की कुछ ना कुछ पसंद की चीज़ें होती हैं जिसे हम देखते हैं, खाते हैं या कुछ काम करते हैं. सो इस पोएम में हम ये पढ़ेंगे कि स्पीकर की फेवरेट थिंग्स क्या थी. लेट मी काउंट द थिंग्स आई लव, ऑफ द मैनी जस्ट अ फ्यू. ओ द स्वीट एंड जेंटल डव विद इट्स सॉफ्ट एंड जेंटल कू. सो द स्पीकर इज सेइंग कि मैं उन थिंग्स को काउंट करता हूँ जो मुझे पसंद हैं, भले ही वो थोड़ी सी हैं. उनमें से कुछ क्या है कि स्वीट एंड जेंटल डव. डव मीन्स द चाइल्ड ऑफ अ पिजन विद इट्स सॉफ्ट एंड जेंटल कू. कू मीन्स जो पिजन की जो वॉइस होती है उसे कू कहते हैं. सो द पोएट इज सेइंग ही लव्स द डव एंड इट्स सॉफ्ट एंड जेंटल कू. एंड आई लव द डैपल डियर running swifter than a dart. Sometimes in my heart I hear the swift beating of its heart. So the speaker is saying that he loves the colorful spots. Dappled means colorful spots on a deer that is running with a dart, जो एक arrow के towards run कर रहा है. Sometimes in my heart I hear the swift beating of its heart. And sometimes वो उस deer की जो हार्ट बीट है उसको भी फील करता है. एंड आई लव द शेल्स दैट लाई कास्ट अलोंग द साइलेंट बीच, कलर्ड लाइक द मॉर्निंग स्काई, कलर्ड लाइक अ पोएट्स स्पीच. सो द स्पीकर इज सेइंग ही ऑल्सो लव्स द शेल्स. शेल्स मीन्स जो बीच पर शेल्स होती हैं. पोएट ऑल्सो लव्स दैट. ही ऑल्सो लव्स द कलरफुल स्काई इन द मॉर्निंग एंड ही ऑल्सो लव्स the poet's speech. And I love the fishes too, striped and ringed and full of glee, stained with water, stained with silver, green and blue, oh so beautiful to see. The poet is saying that he also loves the fishes that has a striped ringed that has striped and ringed on his body, and that is full of glee. Glee means happiness. And the poet also loves the silver, blue and green fishes, and these fishes are so beautiful to see. I love daybreak, which I think always young although so old. My own fairy tale of pink printed daintily in gold. So the poet is saying that he also loves the daybreak, always young although so old. कि वो उसे बचपन में भी पसंद थी और जब वो बड़ा हो गया तो भी पसंद है. माई ओन फेरी टेल ऑफ पिंक प्रिंटेड डेंटली इन गोल्ड. सो उसे अपनी एक जो फेरी टेल मीन्स जो उसने एक फिक्शन में स्टोरी बनाई हुई है वो भी उसे बहुत पसंद है और वो इसे एक ब्यूटीफुल तरीके से उसने उस स्टोरी को प्रिंट किया हुआ है. एंड आई लव द स्टार्स विच डॉट ऑल द डार्कनेस ऑफ द स्काईज. What are they if they are not billions of twinkling eyes? So the poet is saying that he also loves the star that looks like a dot in the sky. जो stars होते हैं वो sky में एक dot की तरह दिखाई देते हैं हमें. and it also takes all the darkness of the sky. वो अपनी लाइट से स्काई की सारी डार्कनेस को ले लेते हैं और अगर वो ना होते तो क्या होता, सारे स्काई में डार्कनेस आ जाती और वो हमें कैसे शो होते हैं, लाइक दे आर ट्विंकलिंग आइज. चमकती जैसे हम आइज को ट्विंकल करते हैं, स्टार्स हमें वैसे दिखाई देते हैं. ऑल दीज लवली थिंग्स आई स्टोर इन माई हार्ट टू मेक मी ग्लैड. थिंग्स आई लव आर मैनी मोर देन अर्थमेटिक कैन एड. दैट मीन्स द पोएट इज सेइंग दैट ही लव्स ऑल द थिंग्स एंड ऑल दीज थिंग्स मेक हिम हैप्पी. एंड द थिंग्स दैट पोएट लव, जो पोएट को चीज़ें पसंद हैं वो बहुत सारी हैं. दैट देन अर्थमेटिक कैन ऐड. दैट मीन्स उन्हें ऐड करके भी काउंट नहीं किया जा सकता. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द पोएम थिंग्स आई लव.